بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمن بهم خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ڈاکٹر ناصر ثناء اللہ ڈپارٹمنٹ آف عربک گورنمنٹ ڈگری کالج سوپور سے. میں آپ کو اس عربی زبان کے جو دروس اللغۃ العربیہ لغیر الناطقین بہا، یہ ایک کتاب ہے جو غیر نیٹوز یعنی نان نیٹوز کو عربک پڑھانے کے لیے ایک عالمی شہرت یافتہ کتاب ہے. اس کتاب کو ڈاکٹر فا عبد الرحیم نے لکھا ہے. میں اس کتاب کا لیسن نمبر 1 ہم شروع کر رہے ہیں. آج پہلا لیکچر ہے ہمارا. تو اس لیسن نمبر 1 میں پہلے میں اس کتاب کی خصوصیت یہ بتاؤں گا کہ یہ کتاب جو ہے پہلے ان چیزوں کو سکھاتی ہے جو سہل ہیں اور پھر آہستہ آہستہ کمپلیکس یعنی فرام سمپل ٹو کمپلیکس جو ہے انسان کو سفر کراتی ہے، یعنی جو عربک سیکھنے والا جو بگنر ہو اس کو سفر کراتی ہیں. اور اس کتاب میں جو پہلا جز ہے، اس پہلے جز میں یعنی پہلی فرسٹ والیوم میں صرف ہم ناؤنز کو سیکھیں گے، یعنی اسما کو. اس میں وربس کا کوئی خاص ذکر نہیں ہوگا. اور ناؤنز میں بھی ہم جب شروع کرتے ہیں تو لیسن نمبر 1 میں ہمیں ڈیمانسٹریٹو پروناؤن یعنی اس میں اشارہ سے شروع کرنا ہے. اس لیسن کا یعنی لیسن نمبر 1 کا درس نمبر 1 کا موضوع بھی یہی ہے، ڈیمانسٹریٹو پروناؤن یعنی اس میں اشارہ. عربی میں اس میں اشارہ جو ہے یہ مذکر مؤنث کے حساب سے جو ہے الگ الگ ہے، اور نزدیک اور دور کے حساب سے بھی الگ الگ ہیں، اور واحد جمع تسمیہ کے اس حساب سے بھی الگ الگ ہیں. تو ہم شروع کر رہے ہیں سمپل سے، ہاذا سے ہم شروع کر رہے ہیں. ہاذا مینس دس، یہ جب ہم ہاذا استعمال کرتے ہیں کہ دو باتوں کو آپ یاد رکھیں گے، ایک یہ کہ ہاذا نزدیک جو چیزیں ہوں ان کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا، ہاذا باب، ہاذا کتاب، ہاذا قلم وغیرہ. دوسرا یہ چیز، جس چیز طرف آپ اشارہ کر کے بول رہے ہیں کہ ہاذا کتاب وغیرہ، وہ چیز جو ہے وہ اسم جو ہے وہ مذکر ہونے چاہیے، وہ میسکولائن ہونے چاہیے. آپ یہاں دیکھیں گے اس لیسن نمبر 1 پہ ہم اس کو فارملی شروع کرنے جا رہے ہیں. اب دیکھیے کچھ تصاویر بنی ہوئی ہیں، جیسے مکان کی تصویر ہے، اس کو عربی میں بیتن بولتے ہیں، گھر کو بیتن. تو بیتن مینس گھر، ٹھیک، مذکر ہے. تو ہم نے کہا ہاذا بیتن، ہاذا بیتن، یہ ایک گھر ہے. دس از اے ہاؤس، دس از اے ہاؤس. اسی طرح سے مسجد کی طرف، ہاذا مسجد، ہاذا مسجد. تیسرا ہاذا باب، ہاذا باب. ہاذا بیتن، یہ ایک گھر ہے. ہاذا مسجد، یہ ایک مسجد ہے. ہاذا باب، یہ ایک دروازہ ہے، یعنی دس از اے ڈور. ہاذا کتاب، دس از اے بک. ہاذا قلم، دس از اے پین. ہاذا مفتاح، دس از اے کی. مفتاح مینس کی. یہ سارے اسماء جو ہیں آپ ان کو جانتے ہوں گے، ان کا یہ آگے اردو میں بھی استعمال ہوتی رہتی ہیں. ہاذا مفتاح مینس دس از اے کی. ہاذا مکتب، دس از اے ٹیبل، یہ ایک میز ہے، ایک ٹیبل ہے. ہاذا سریر، دس از اے بیڈ. ہاذا کرسی، دس از اے چیئر. آگے بڑھنے سے پہلے ہم تھوڑا ایک دقیق پوائنٹ کی طرف اشارہ کرنا چاہیں گے، وہ یہ کہ یہ دیکھیے آپ اسما جو ہیں بیتن، مسجدن، بابن، کتابن، قلمن، مفتاحن، مکتبن، سریرن، کرسیون، یہ سارے اسما جو ہیں یہ تنوین کے ساتھ استعمال ہوئے ہیں، یعنی ان پہ تنوین لگی ہوئی ہے، یعنی دو پیش. تنوین کہتے ہیں دو پیش، دو زبر اور دو زیر کو ہم تنوین کہتے ہیں. یہ دیکھو آپ دو پیش کے ساتھ استعمال ہوئے. تو یہ دو پیش یا تنوین، جس کو کامن سینٹنلی میں بولیں گے دو پیش ہوں یا دو زبر ہوں یا دو زیر، یہ ایکول ہے انگلش میں ایک
or an, yani indefinite article in English language. They are equivalent, they correspond to indefinite article in English language. तो इन और एन जो है अरबी में इसके लिए कोई अलग सा लफ्ज़ नहीं है, कोई अलग सा कलमा नहीं है, बल्कि यही तनवीन, ये सिंबल जो है दो पेश, यही दो पेश जो है इसको, या दो ज़बर या दो ज़ेर जो किस आखिरी हरफ पर लगते हैं, यानी हरफ इस कलमे के आखिरी काफ लाम मीम, ये इस काफ लाम मीम का जो आखिरी हरफ मीम है इसके ऊपर दो पेश या दो ज़बर या दो ज़ेर अगर लग जाए तो हम इसको तनवीन बोलते हैं। और यही देते हैं हमें माने किसका, इस इस्म के इसमें नकरा होने का, यानी इस इस्म के इनडेफिनिट होने का। तो आप याद रखेंगे पहले लेसन से ही, जब किसी इस्म पर दो पेश होते हैं, दो ज़बर होती हैं, दो ज़ेर होती हैं उसके नीचे आखिरी इस पर, तो हम कहते हैं ये इनडेफिनिट नाउन है। तो आप कहेंगे कलामुन मीन्स ए पेन, किताबुन मीन्स ए बुक, मिफ्ताहुन मीन्स ए की, क्या मक्तबुन मीन्स ए टेबल, सरीरुन मीन्स ए बेड वगैरह। तो हम कहते हैं हाजा मीन्स दिस, बैतुन मीन्स मीन्स ए हाउस। तो हम जब इसको ट्रांसलेट करेंगे तो हम कहेंगे हाजा बैतुन, दिस इज ए हाउस, दिस इज ए हाउस। आगे जाकर आप दूसरे या तीसरे लेसन में आप सीखेंगे डेफिनेट आर्टिकल द, टी एच ई द, उसको अरबी में कैसे इस्तेमाल करते हैं। फिलहाल आप यहाँ, तो हमने हाजा को सीखा, हाजा को हम जो है इस्तेमाल करेंगे जो चीज़ें आपके करीब लगी हुई हैं, आपके सामने हैं, उनकी तरफ इशारा करने के लिए। अगर वो मुज़क्कर हो तो हम इस्तेमाल करेंगे हाजा बैतुन, हाजा बाबुन, हाजा मस्जिदुन, हाजा कलमुन वगैरह। दूसरा पॉइंट जो आप इसमें सीखने जा रहे हैं वो है महाजा, जैसे आप इस दूसरे पेज पे देखेंगे महाजा, व्हाट इज दिस, मा से आप पूछते हैं सवाल, व्हाट इज दिस, किसी चीज के बारे में। अरबी ग्रामर में बोलते हैं गैर ज़वेल उकूल और उकूल, उकूल और गैर ज़वेल उकूल। मैं उस टर्मिनोलॉजी में नहीं फंसना चाहता हूँ, मैं उस टर्मिनोलॉजी से मतलब उससे किनारा कशी करके मैं आपको सिंपल ये बता रहा हूँ, मा चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इंसानों के लिए क्या इस्तेमाल की जाएगी वो हम आगे देखेंगे, इसी शायद इसी इस लेसन में आगे देखेंगे। तो मा हाजा मीन्स व्हाट इज दिस, और चीज़ों के बारे में पूछे हैं व्हाट इज दिस, मा हाजा, व्हाट इज दिस, मा हाजा, जैसे यहाँ मकान तरफ इशारा कर रहा है, मा हाजा व्हाट इज दिस, जवाब मिल रहा है हाजा बैतुन दिस इज ए हाउस, हाजा बैतुन दिस इज ए हाउस। फिर सवाल किया जा रहा है अहाजा बैतुन Is this a house? क्या ये घर है? नाम हाँ, हाजा बैतुन दिस इज ए हाउस। तो आप यहाँ देखिए हाजा बैतुन, इससे पहले आपने हमजा जबर का लगा दिया, तो क्वेश्चन affirmative sentence interrogative sentence में तब्दील हो गया। हाजा किताबुन, हाजा किताबुन, क्या ये किताब है? हाजा कलमुन, अहाजा कलम, क्या? तो आप सिंपल एफर्मेटिव सेंटेंस के सामने हमजा लगाते हैं, हमजा जबर, इस हमजा को बोलते हैं हम हमजतुल इस्तिफा, यानी हमजा आप इंट्रोगेशन, पार्टिकल ऑफ इंट्रोगेशन हमजा। आप कहते हैं मैं इस कुर्सी की तरफ इशारा करके कहता हूँ अहाजा कुर्सियुन, नाम हाजा कुर्सियुन, क्या ये कुर्सी है? हाजा कुर्सियुन, अहाजा कुर्सियुन। ओके, तो आप देखिए आगे चलिए आप इसी तरह अहाजा बैतुन, क्या ये एक घर है? इज दिस अ हाउस? नाम हाँ, हाजा बैतुन दिस इज अ हाउस। फिर सवाल पूछ रहा है मा हाजा व्हाट इज दिस, ये क्या है? जवाब मिल रहा है हाजा कमीसुन दिस इज अ शर्ट, दिस इज अ शर्ट। फिर सवाल कर रहा है कुर्सी की तरफ इशारा करके, लेकिन कह रहा है अहाजा सरीरुन, क्या ये बेड है? ला नो, हाजा कुर्सियुन दिस इज अ चेयर, दिस इज अ चेयर। अब ये देखिए ऊपर देखिए नाम इस्तेमाल हुआ और यहाँ ला, नाम मीन्स यस, ला मीन्स नो, ठीक है। उसने सवाल पूछा था अहाजा बैतुन इज दिस अ हाउस, आपने देखा तो हाँ ये घर ही था, तो आपने कहा नाम हाँ हाजा बैतुन दिस इज अ हाउस। यहाँ इसने कुर्सी की तरफ इशारा करके कहा अहाजा सरीरुन इज दिस अ चेयर, जवाब मिला ला नो नो नो, हाजा कुर्सियुन दिस इज अ चेयर, दिस इज अ चेयर। फिर आगे देखिए कलम की तरफ इशारा करा हाजा मिफ्ताहुन इज दिस अ की, क्या ये एक चाबी है? ला यस नो, ला नो, हाजा कलमुन
This is a pen. This is a pen. Ma haza. What is this? Haza najmun. Haza najmun. So, three tarike se aapne sikha. Aage tamreenat aane wali hai. Tamreen means exercises. So, in teenon ko ek mat nazar rakhi. Aapne sikha. आपके करीब चीजें लगी हुई हैं तो आप कहते हैं जो मज़ाकर चीजें हैं हाज़ा किताब हाज़ा कलम हाज़ा वलद हाज़ा बाब हाज़ा नज़्म नज़्म मीन्स तारा सितारा ओके फिर आपने सीखा कि आप इसके बारे में क्वेश्चन कैसे करेंगे मा हाज़ा व्हाट इज दिस मा हाज़ा ओके तीसरा पॉइंट जो आपने सीखा वो ये कि जब हम सिंपल अफर्मेटिव सेंटेंस के सामने हमजा लगा देते हैं हमज़ातुल इस्तफ़हाम तो वो इंटरोगेटिव सेंटेंस बन जाता है यानी हाज़ा किताब हाज़ा किताब हाज़ा नज़्म ये तारा है अहाजा नजमुन क्या ये तारा है ठीक है अहाजा कलमुन तो चौथी चीज जो आपने सीखी वो नाम और ला आप जवाब में कहेंगे अगर ये है मैं कह रहा हूं अहाजा कलमुन अगर ये कलम है तो आप कहेंगे नाम हाजा कलमुन अगर ये कलम नहीं है तो आप कहेंगे ला फिर कहेंगे जो ये चीज है मिसाल अगर मैं कह रहा हूं अहाजा मिफ्ताहुन क्या ये चाबी है आप कहते हैं ला नहीं हाजा कलम ये कलम है इसको अच्छी तरह समझने के बाद आपके आपके लिए जो आगे तमरीनात आने वाली हैं वो आपको जो है इजीली आप कर सकते हैं ये देखिए तमरीन मीन्स एक्सरसाइज जैसे हर लेसन के बाद में एक्सरसाइज होती हैं वही एक्सरसाइज सो दैट आप पूरी तरह इसको समझ सकें और अपने आप को ये जो है एक इम्तिहान करें कि आपने पीछे जो सबक पढ़ा उसको आपने कितना समझा है दूसरा पॉइंट इसमें आप देखेंगे वो ये कि इसमें अब हरकत नहीं लगी हुई है ज़बर ज़ेर पेश उनको हरकत बोलते हैं ज़बर ज़ेर पेश किसी भी कलमे पर फॉर एग्जांपल ये किताब है किताब के काफ के नीचे ज़ेर है ता के ऊपर ज़बर है और बा के ऊपर कुछ है पेश है तो इसको हरकत बोलते हैं ठीक हरकत यानी आपको अरबी सीखनी है राइट फ्रॉम वेरी बिगिनिंग विदाउट दिस वॉवल साइलेंस विदाउट दिस हरकत हरकत क्या है हरकत क्या है हरकत है मैं जरा थोड़ा सा इससे डिवेट हो जाऊंगा मैं जरा थोड़ा सा डिवेट हो जाऊंगा इससे हरकत है हरकत बोलते हैं हम हरकत जो भी किसी भी इस पर हरफ पर जो जबर होती है जिसको असल में अरबी में बोलते हैं फतहतुन जो ज़ेर होती है जिसको अरबी में असल में बोलते हैं कसरतुन और जो पेश होता है जिसको अरबी में असल में बोलते हैं ज़म्मतुन तो ये हरकत है एक इनका फंक्शन क्या है ये किस लिए इस्तेमाल होती हैं जो हमारे पास एक वो हमारे लिए क्वेश्चन है ये इसलिए इस्तेमाल होती हैं दे हेल्प यू टू प्रोनाउंस द वर्ड करेक्टली फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमारे पास एक वर्ड है किता किताब हम इसको जानते हैं इसलिए काफ के नीचे ज़ेर पढ़ते हैं किताब लेकिन एहतमाल है जो बंदा इस वर्ड को नहीं जानता है वो इसको किताब भी पढ़ सकता है ना या किताब भी पढ़ सकता है तो नतीजा ये निकला कि हमारे लिए जो है प्रॉब्लम खड़ा हो जाए तो अरब के लोग इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं उस उनकी प्रोनाउंसिएशन को समझने के लिए उसको इस्तेमाल करने के हमारे पास जो है हरकत है यानी लफ्ज को कलमे को सही तरीके से जो है प्रोनाउंस करना वो हम करते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस हरकत सो दे आर साइंस एस आई जी एन एस साइंस दे आर साइंस दैट हेल्प यू टू प्रोनाउंस द वर्ड करेक्टली इनका सिर्फ ही फंक्शन है जब आपने इस वर्ड की जो है क्या नाम है सही प्रोनाउंसिएशन सीखी आपने इसको याद किया अब हरकत को लिखने की ज़रूरत जैसे उर्दू जानने वाले का हम उर्दू पढ़ते हैं हम उसको विदाउट हरकत पढ़ते हैं हालांकि वहाँ भी हरकत की थोड़ी बहुत ज़रूरत है इतनी ज़रूरत नहीं जितनी यहाँ है ठीक लेकिन हरकत को समझने के साथ साथ हमें दूसरी चीज़ जो सीखनी है वो है एराब एराब हम आगे जाकर इंशाल्लाह ताला सीखेंगे जब हम सेंटेंसेस को डिस्कस करेंगे और जब आप ग्रामर पोर्शन सीखेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ आप अच्छी तरह सीखेंगे यहाँ हमारे पास तमरीन है क्वेश्चन है देखिए महाजा चीज की चाबी की तरफ इशारा आपको सिंपल का हाजा व्हाट इज दिस आपको अरबी में जवाब देने की कोशिश करनी है हाजा मिफ्ताहुन आपने पीछे पढ़ा चाबी को मिफ्ताह बोलते हैं हाजा मिफ्ताहुन मा हाजा व्हाट इज दिस हाजा किताबुन मा हाजा व्हाट इज दिस हाजा कलमुन मा हाजा व्हाट इज दिस हाजा हाजा बाबुन दिस इज अ डोर मा हाजा व्हाट इज दिस हाजा बैतुन
Mahaza, what is this? This is a chair. Haza kursiyun. Kursiyun ka word jo hai, isme ye seekhe aap, isme jo last pe ya hai, uske upar tashdeed hai. Ye tashdeed dekh raha hu main. Kursiyun, okay? Kursiyun. Iske upar do pesh hai. Kursiyun aur tashdeed hai. Ya ko double padhna hai. ठीक है हाजा कुर्सियुम तो ये है एक पहला जो पहली तमरीन है यानी आप इसको हमेशा के लिए याद रखेंगे आप चीजों के बारे में सवाल करते हैं महाजा एक है जवाब देंगे हाजा कलम महाजा ये क्या हाजा किताब महाजा ये क्या हाजा कुर्सियुम वगैरह तमरीन टू पे जब आप आते हैं तो आप हमजा को जो है समझने की फिर से कोशिश करेंगे हमजा देखो हमजा तो इस्तिफा हमजा तो ये देखिए हमजा तो इस्तिफाम यहाँ है अहाजा बाइत मस्जिद तक इशारा करके अहाजा बाइत नहीं घर कहाँ है ये तो मस्जिद है हम कहेंगे ला नहीं नहीं ला हाजा हाजा मस्जिदुन हाजा मस्जिदुन हाजा मस्जिदुन ला हाजा मस्जिद नहीं ये तो मस्जिद है ला हाजा मस्जिदुन ठीक शाबाश तो फिर है अहाजा मिलता हूं कलम तक इशारा इज दिस ए की मिफ्ता मिफ्ता जिसे हम खोलते हैं है? मिफ्ता हाजा मिफ्ता हूं ला नहीं हाजा कलम यानी आप मैं ट्रांसलेट इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आप अभी बिगिनर्स लेवल पे हैं वरना इसको ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं है आपको यहां से ही अरबी में सवाल को समझने की कोशिश करनी है और फिर अरबी में ही जवाब देने की कोशिश करनी है ठीक है ये बहुत सिंपल है हाजा मिफ्ता हूं ला हाजा कलम अहाजा कमीस नाम हाजा कमीस अहाजा नजम नाम हाजा नजम तो हाजा यानी आपने हमजतुल इस्तिफाम को इस्तेमाल करना सीखा हमजतुल इस्तिफाम ठीक है हाजा बैतुम हाजा बैतुम ओके अब हम आगे जाएंगे तमरीन थर्ड पे तमरीन थर्ड जो है दिस इज पेक्यूलर This is very very मतलब peculiar to this book. ये आपको सिखा रहा है देखिए इसने वही sentences लिखे हैं जो इसने ऊपर आपको पढ़ा है ठीक लेकिन एक चीज की है क्या कहा इकरा वक्तु कोई जवाब वाब नहीं देना है बस इकरा पढ़ो वक्तु और लिखो read and write read है write आपको तो आप देखिए ये वही sentences है जो ऊपर आपने पढ़े लेकिन इसने क्या किया है इसने इतना हरकत लगाए हैं ना जबर ना जेर ना पेश और ना एराब कहीं लगाया है ठीक है अब आपको अपनी यानी जो आपने समझा है उसी एतबार से आपको पढ़ने की कोशिश करनी है देखिए हाजा मक्तबुन हाजा मक्तबुन हाजा मस्जिदुन हाजा मस्जिदुन हाजा कलमुन हाजा कलम हाजा सरीरुन मा हाजा هذا كرسي أهذا بيت لا هذا مسجد ما هذا هذا مفتاح يعني اوپر جو اپنے sentences پڑھے جن پہ زبر زیر پیش لگی ہوئی تھی ٹھیک یہاں آپ یہ sentence پڑھ رہے ہیں without those vowel signs without those vowel without those حرکات تو آپ کو ایسے ہی تیاری کرنی ہے کہ مجھے عربک سیکھنی ہے اور عربک جو ہے पढ़ना सीखना है विदाउट हरकत विदाउट हरकत उसके लिए पहला स्टेप ये होता है आप कलमे की एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन याद रखें ठीक है शाबाश अब आइए एक और पॉइंट हमारे पास है वो ये है कि आपने अभी हमने पढ़ा यानी दूसरा पॉइंट जो हमने सीखा था हाजा के बाद महाजा अब मैंने उस वक्त कहा था कि चीजों के बारे में हम सवाल करने के लिए हम कहते हैं महाजा ये क्या है मा मीन्स व्हाट What is this? क्या ये क्या है लेकिन जब इंसानों के बारे में पूछना हो तो हम पूछते हैं मन मन हाजा ये देखो आप मन हाजा ये क्या है ओके okay? मन हाजा हाँ मन हाजा से आप देखिए क्या नाम है मन हम इंसानों के बारे में सवाल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं मन हाजा ये क्या है मन हाजा ये क्या ये सॉरी मन हाजा हु इज दिस ये कौन है सो देयर इज डिफरेंस बिटवीन ये क्या है और ये कौन है अरबी में भी मा
haza? Wo ye kon hai? Ye? So man is you, man means who? Who? W H O who? W H O who? Urdu mein isko bolte hain kon? Ye kon?